हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो गाइस, मेरे पास फ़ोन तो था बट मैंने दूसरा फ़ोन लिया है। तो अभी भैया डिलीवर करने आए हैं, डिलीवरी वाले भैया सामने खड़े हुए हैं बट मैं उनको ले नहीं रही हूँ, वो हाथ हिला रहे हैं ऐसे करके। तो ये मेरा फ़ोन आ गया है, न्यू फ़ोन। तो मैं आज बहुत हैप्पी हूँ। तो मैं आप इसकी यहाँ पे फ़ोन की अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाऊंगी, ब्लॉग बनाऊंगी, छोटा सा ब्लॉग है, जरूर देखिए। और हाँ, इंस्टाग्राम की रील्स भी बनाऊंगी, तो बने रहिए मेरे साथ। आज मैं बहुत खुश हूँ ऐसे कि फ़ोन आ गया। आज मैं बहुत ज़्यादा हैप्पी हूँ। ये मेरा फ़ोन आया, देखिए पास से फ्लिपकार्ट से मैंने फ़ोन मंगाया है अपना। आइए मेरे साथ। तो मैं इसकी अनबॉक्सिंग करने जा रही हूँ। अनबॉक्सिंग करने जा रही हूँ। ये इसका बिल है। टनटना। ये खुल चुका है। तो अभी मैं आपको इसको खोल के फोन है वन प्लस का। तो मैं आपको इसको दिखा देती हूँ अंदर से कि देखने में कैसा है। इतनी एक्साइटमेंट है भाई साहब, ये भी नहीं खुल रहा। नहीं खुल रहा है, पर ये ना पिन्नी थोड़ी पैकिंग पे टाइट होती है। अमेजोन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, इनकी थोड़ी पैकिंग ऐसी होती है कि खुलने में थोड़ी टाइम इसे इधर लगता रखो। है। हाँ, ये ऐसे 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 ऐसे। टन टन। याहू तो कर दो। या इस साइड में रखो। तो देखिए, इसके साथ ये डाटा केबल आया है। ये मेरा चार्जर है फोन का। और ये मेरा फोन। अब मैं इसमें अच्छी अच्छी रील्स बनाऊंगी, तो आप सबको पसंद आएगी रील। ऐसे खोल लो ना। हाँ, आराम से आराम से। हाँ, खींच दो। देखिए गाइस, मेरा फोन कैसा लगा आप सबको? ये बैक से है और ये फ्रंट से है। ये मेरा फोन है, देखिए कितना सुंदर फोन है। आज मैं बहुत हैप्पी हूँ। ये मेरे हस्बैंड ने मुझको दिया है और मेरे भांजे ने इसको 2 दिन पहले बुक किया था। ये आज आया है, भैया आज लेके गए हैं। तो मैं आज बहुत ज्यादा खुश हूँ, बहुत ज्यादा हैप्पी हूँ। आप भी बताइए कमेंट में कैसा लगा फोन। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। तो बाय बाय, थैंक यू सो मच। अगर मेरा छोटा सा ब्लॉग अच्छा लगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। थैंक यू सो मच, बाय बाय।